हाँ दोस्तों, इंस्टाग्राम पर फोटो या वीडियो या रील्स को अपने मोबाइल में आप डाउनलोडिंग करना चाहते हैं तो बड़ी आसान तरीके से डाउनलोडिंग कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये फोटो, इस फोटो को भी डाउनलोडिंग आप कर सकते हैं। चाहते हैं यहाँ पर कोई भी वीडियो आता है तो वीडियो को भी यहाँ पर कोई भी वीडियो को भी डाउनलोडिंग कर सकते हैं, किसी का स्टोरी को भी डाउनलोडिंग कर सकते हैं अपने मोबाइल में बड़ी आसान तरीके से। कैसे करना है इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा देख लीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके लिए इस तरह का वीडियो हम लेके आते रहेंगे। तो दोस्तों उसके लिए सिंपल से आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर लिख के सर्च करना है ग्लैमरली। आपको इतना लिख के सर्च करना है ग्लैमरली। ग्लैमरली लिख के जैसे आप सर्च कीजिए तो ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा। आप देख पा रहे ग्लैमरली टूल किट फॉर इंस्टाग्राम। आपको इस तरह से एप्लीकेशन मिला। ये एप्लीकेशन आपको मोबाइल में अपना डाउनलोडिंग कर लेना है। डाउनलोडिंग करने के बाद सिंपल से इसको ओपन कर लेते हैं। आपको भी डाउनलोडिंग करके इसको ओपन करना है। ओपन जैसे ही कीजिएगा तो आपको सामने इस तरह से यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ पोस्ट, उसके बाद मिला स्टोरी, उसके बाद मिला IGTV, उसके बाद मिला रील्स, उसके बाद मिला 9G। इस तरह से बहुत सारा आपको मिला। आप चाहते हैं पोस्ट को डाउनलोडिंग करना तो यहाँ पर पोस्ट पर क्लिक करना है। आप स्टोरी को डाउनलोडिंग करना चाहते हैं आपको स्टोरी पर क्लिक करना है। आप चाहते हैं रील्स को डाउनलोड करना है, जो भी वीडियो इंस्टाग्राम का जो रील्स होता है तो उसको चाहते हैं डाउनलोडिंग करना तो सिंपल से आपको रील्स पर यहाँ पर क्लिक करना है। तो चलिए मैं आपको सबसे पहले कोई सा पोस्ट को डाउनलोडिंग करके दिखाता हूँ। तो मैं पोस्ट पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही पोस्ट पर क्लिक किया तो आपको सब इस तरह से यहाँ पर आपको स्क्रॉल करके उसको हटा देना है। हटाने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ अलाउ, आपको अलाउ पर सिंपल से क्लिक करना है। जैसे आप अलाउ पर क्लिक किया तो यहाँ पर लिखा हुआ आ गया लिंक, आपको सिंपल से यहाँ पर लिंक डालना है। तो उसके लिए आपको आना अपने इंस्टाग्राम में। इंस्टाग्राम आने के बाद जो भी पोस्ट को आप डाउनलोड नहीं करना चाहते हैं, जो भी वीडियो को आप डाउनलोड नहीं करना चाहते, सिंपल सी उसका लिंक आपको कॉपी करना है। जैसे कि बताने के लिए दोस्तों यहाँ पर एक बार ये फोटो, यहाँ पर एक बार इस फोटो को मैं डाउनलोड नहीं करना चाहता हूँ तो सिंपल से आपको थ्री लाइन पर यहाँ पर ऊपर में क्लिक करना है। ऊपर में क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ कॉपी लिंक, आपको कॉपी लिंक पर क्लिक करना है। कॉपी लिंक पर क्लिक करने के बाद सिंपल से आपको फिर से आ जाना इस एप्लीकेशन में। मैं इस एप्लीकेशन में आ चुका हूँ। आने के बाद सिंपल से आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। यहाँ पर लिंक आपको पेस्ट कर देनी है। पेस्ट करने के बाद यहाँ पर लिखा हुआ तिल का निशान आपको मिल रहा है, सिंपल से आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक कीजिएगा तो आपको सामने यहाँ पर लिखा हुआ आ गया डाउनलोडिंग स्टार्ट। यहाँ पर देख पा रहे उस लिंक का सारा पोस्ट आपको सामने यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर देख पा रहे उस इंस्टाग्राम पर जितने पोस्ट किए उस पोस्ट में उसका सारा फोटो आपको सामने कुछ ही तरह से यहाँ पर देखने को मिल रहा है। उसके बाद ये फोटो ऑटोमेटिक आपको गैलरी में डाउनलोडिंग भी हो चुका है। चलिए आपको सबसे पहले दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देख पा रहे हो तो यहाँ पर लिखा हुआ है डाउनलोडिंग मैनेजर। यहाँ पर देख पा रहे आपको गैलरी में ये फोटो डाउनलोडिंग हो चुका है। चलिए मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देख पा रहे हो तो एक फोटो ये है तो और भी फोटो मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। सारा फोटो यहाँ पर डाउनलोडिंग हो चुका है। सिंपल से आपको इस पर क्लिक करके फोटो यहाँ पर अपना गैलरी में भी देख सकते हैं। यहाँ पर देख पा रहे सर फोटो यहाँ पर इस तरह से जो भी फोटो मैंने यहाँ पर डाउनलोडिंग किया सारा फोटो यहाँ पर डाउनलोडिंग हो चुका है। तो इस तरह से बड़ी आसान तरीके से इंस्टाग्राम पर किसी भी फोटो को आप डाउनलोडिंग कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों आप चाहते हैं स्टोरी डाउनलोड करना, सिंपल से आपको यहाँ पर स्टोरी वाला ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है लॉगिन, आपको यहाँ पर लॉगिन करना है। यहाँ पर आपको अपना इंस्टाग्राम अकाउंट से लॉगिन करना पड़ेगा। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर इंस्टाग्राम अकाउंट का सारा स्टोरी डाउनलोडिंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उसके बाद मिला है रील्स, आपको रील्स पर क्लिक करना है। रील्स पर क्लिक करने के बाद आपको ऐड का हटाने के बाद तो जो भी आपको रील्स को डाउनलोड करना चाहते हैं सिंपल से आपको आना अपने इंस्टाग्राम में। अपना इंस्टाग्राम ऐप ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद दोस्तों जो भी आप रील्स आपको पसंद है, जो भी आप लिस्ट को डाउनलोडिंग करना है तो सिंपल से वो लिस्ट का आपको लिंक यहाँ पर कॉपी करना है। उसके लिए यहाँ पर आपको फिर से थ्री लाइन पर क्लिक करना। थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखा कॉपी लिंक, आपको कॉपी लिंक पर क्लिक करना है। मैं इस वीडियो को डाउनलोडिंग करना चाहता हूँ इसलिए उसको उसके लिए फिर से आपको आना एप्लीकेशन में। ये एप्लीकेशन ओपन करना है। ओपन करने के बाद सिंपल से आपको इस पर फिर से क्लिक करना है। यहाँ पर आपको लिंक को पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद थ्री लाइन पर फिर से आपको क्लिक करना है। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया या ऑटोमेटिक मेरे मोबाइल में डाउनलोडिंग हो गया तो मेरे गैलरी में ये जा चुका है। आपको देख पा रहे मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। यहाँ पर देख पा रहे ये वीडियो यहाँ पर आ चुका है। उसके बाद मैं आपको ऊपर में दिखाता हूँ ये डाउनलोडिंग यहाँ पर हो रहा है। तो ये डाउनलोडिंग मेरे मोबाइल में हो चुका है। तो इस तरह से किसी भी लिस्ट को आप डाउनलोडिंग कर सकते हैं बड़ी आसान तरीके से। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आया। वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कीजिए। आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में।